ये जो आप प्यारे प्यारे बर्ड्स देख रहे हैं, अब ये डेली बेसिस मेरे व्लॉग में आपको देखने को मिलेंगे। और मेरे काफ़ी ज़्यादा दोस्तों ने मुझे मशवरा दिया कि आजकल लोग जो है ना बहुत ज़्यादा बर्ड्स को सर्च कर रहे हैं, बर्ड्स को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो उसी टाइम अपने दोस्त को कॉल करके बर्ड्स का ऑर्डर दिया। के पास बर्ड्स की कुछ बात करने गया तो उन्होंने मुझे कहा चलो पहले तुम्हें गोले खिलाता हूँ, बहुत ज़बरदस्त गोला है इनका। तो गोला शोला खाने के बाद हमारा प्लान्स था कि कुछ स्नोकर क्लब जाते हैं, कुछ स्नोकर स्नोकर खेल के आते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या बात करनी है। तो यकीन माने बहुत ज़्यादा अच्छे इंसान है जहर भाई, नाइस पर्सन है माशाल्लाह। अस्सलामुअलैकुम, सो वेलकम बैक अ ब्रांड न्यू व्लॉग। की हाल चाल है सोने, ठीक ठाक हो? तबीयत से ठीक है? उम्मीद करता हूँ सब व्यूवर्स ठीक ठाक होंगे पहले की तरह। तो आज की मेरा व्लॉग में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। वो क्यों आने वाला है? क्योंकि ये जो मेरे पीछे व्यू देख रहे हैं, मेरा रूम जो है थर्ड फ्लोर पे ही हमारा रूम था, ये बिल्कुल खाली पड़ा हुआ था। तो मेरे दोस्त ने मुझे एक बात की कि यार हादी, तू ऐसा कर कि व्लॉग को बड़ा करने के लिए कुछ एडवांस चीज़ें कर। तो मुझे मेरे दोस्त ने एक मशवरा दिया कि बर्ड्स लेकर आओ, अच्छे अच्छे बर्ड्स लेकर आओ, बर्ड्स पे वीडियो बनाना शुरू कर दो साथ में। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा मेरे दोस्तों ने मुझे यही मशवरा दिया कि कुछ अच्छे अच्छे परिंदे लेकर आओ, तो उस पर भी व्लॉग स्टार्ट करो वीडियोस। तो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, बड़े मज़ेदार चक्कर है माशाल्लाह। अभी ये मेरे नॉर्मल परिंदे आए हैं, अभी मेरे काफ़ी ज़्यादा परिंदे आने हैं। ऑस्ट्रेलियन तोते, लव बर्ड्स, लगे कबूतर, तो काफ़ी ज़्यादा अभी मेरे आने वाले हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको व्लॉग में आपको बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे मेरे पैरट्स होंगे, ठीक है। यहाँ पे एक दो कैट रखूंगा ये इस एरिया में, ठीक है। और इधर मेरे फाइनली आज गर्मी बहुत ज़बरदस्त थी। मैं और मेरे दोस्त कुछ गए थे पूल पे नहाने के लिए, वो मुझसे शूट हुआ नहीं गया, बाकी फिर भी थोड़ी सी वीडियो में मेरे पास आ जाएगी व्हाट्सएप पे। तो थोड़ी देर तक नहा धो के फ्रेश फ्रेश होके कपड़े। A few moments later. वेलकम बैक। हाँ जी, आपका रेडी शेडी होके पप्पू शुपू बन के वन होके फर्स्ट क्लास होके आ गया आपके सामने फिर से। तो अभी मुझे उसकी 10 मिनट पहले कॉल आई है नहाने के फौरी बाद के मेरे जो बर्ड्स थे और मैंने ऑर्डर दिया था बर्ड्स का, वो भी कह रहा भाई कल या परसों आपके पास बर्ड्स आपके पहुंच जाएंगे। तो बहुत ही अच्छा सेटअप बनाऊंगा मैं अपने बर्ड्स के लिए, आपको सभी डिटेल्स के साथ बताऊंगा कितने के मैं बर्ड्स लेकर आया हूँ और कहाँ से मैं बर्ड्स मंगवा रहा हूँ। और इसके जो पिंजरा मैं बनवा रहा हूँ, केज बनवा रहा हूँ, वो भी बहुत लेवल तरीके का बनेगा। वीडियो पे जुड़ी रहिएगा और व्लॉग्स मेरा कंप्लीट देखिएगा। मैं बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ आपकी, दिल से यकीन माने। और मिलते हैं थोड़ी देर तक। अब मेरे दोस्त ने कॉल किया, मैं सिटी जा रहा हूँ थोड़ा सा एंजॉयमेंट करने की, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा थक चुका हूँ, कुछ खाने पीने के लिए सिटी निकलना। मिलते हैं थोड़ी देर तक आपको। भाई ने मुझे बर्ड्स दिए हैं, यकीन माने बहुत अच्छा रेट था, मार्केट के हिसाब से बहुत ठीक रेट था। अली भाई के जितने भी बर्ड्स हैं यकीन माने सभी बहुत प्यारे हैं और इनका रेट भी बहुत ज़्यादा मुनासिब है। जिसको भी चाहिए है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इनका नंबर लिख दूंगा और इनसे आप रब्ता कर सकते हैं। और ये साथ में भी बड़े बर्ड्स जो हैं ना, ये भी मुझे इन्होंने लेकर दिए हैं, बहुत अच्छे, बहुत मुझे बहुत ज़्यादा प्यारे लगे हैं और मेरे घर वालों को भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगे हैं। तो चलो खाने के बाद हम एक और प्लान सोचा कि आज उज़ैर भाई कह रहे थे एक जगह पे चलते हैं, उधर एक बंदे के पास बर्ड्स हैं बहुत ज़्यादा, वो होलसेल पे सेल करता है। तो हमने गोला शोला खाने के बाद प्लान किया था कि उधर चलते हैं। फिर उज़ैर भाई कहते हैं कि यार पहले एक दो स्नूकर खेलते हैं, टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया था, टाइम 10 का टाइम हो गया था। उसको कहते हैं मॉर्निंग पे चलेंगे यार, अब बहुत ज़्यादा टाइम हो गया। करता हूँ व्यूअर्स, आप सबको मेरा आज का मिनी व्लॉग अच्छा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट मिनी व्लॉग में, तब तक लिए अल्लाह हाफिज़।